उन्हें आगे शाम में देता रहता है। नहीं शाम दिया था मेरे पास नहीं, मेरे पास जो बुद्धि है पैसे हो इसमें ही घट पकड़ तू बच्ची को सुता है। नहीं तो कहते ही होते दादा वर्तन जो इच्छे इसमें वो क्या की बोलिंग है उठाओ फट को को मुआ फो ना उठो से रट कर लो ना ना दाव की तो मैं क्या नखरा कर दीजिए बाबा भाई क्या नखरा कर रहा हूँ चल वो खाना करना जल्दी उठाओ एक करो एक काम आ देती हूँ सिलात सिलात बोलिए क्या तो हो गया था बाबा ओ बोल क्या करा अरे बड़ा बड़ा तू फटी क्या काटने का बाबा मुख दिया लो बच्ची को खड़ा ना चाहिए खड़ा क्या ना करो क्या ना करो नहीं रखती छोड़ो अब्बा खला रे जाने छोड़ो ये काम करेंगे हमारा ग्रीन व्हाइट वोटिंग का होता है सुन तो ओ कैसे खलाया आए पैसे चाचा देखो सही जाए देखो ये इसको दे नमस्ते अम्मा बात काट को खा देंगे पूरे उधर चल जा भजन तुम्हें तू उधर चल जा अरे हां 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 हां
अम्मू हैप्पी बर्थडे।